अदरक लेमन टी के लिए हमें चाहिए होंगे 2 कप पानी, ठीक है, पुदीना, शहद, अदरक 1 स्लाइस ले लें, उसके पीसेस कर लें, 1 चुटकी भर के हल्दी, 2 इलायचियाँ और दालचीनी के 2 पीसेस कर लें या 3 छोटे पीस ले लें, ठीक है। इसमें मैंने 1 गिलास ये वाला 1 कप पानी डाल दिया हुआ है, ठीक है। ये दूसरा कप है। अब इसमें हमने क्या करना है, ये डाल देना है सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देने, ठीक है, और पुदीना ऐड कर देना है। अब इसको पकने देना है, ठीक है। अभी बॉईल नहीं आया बिल्कुल, इसको ऐसे ही डाल दिए। इसको 10 से 15 मिनट पकने देना है। मीडियम फ्लेम रखना है, ना ज़्यादा थोड़ा कम ना ज़्यादा तेज़। इसको जो है ढक देते हैं, ठीक है, 5 मिनट फुली एंड देन आफ्टर इसको हम ऐसे कर देंगे। ये देखें कितना प्यारा रंग आया है इसका। 10 से 15 मिनट लगेंगे इसको, कम से कम 10, ज़्यादा से ज़्यादा 15 मिनट तक इट विल बी रेडी, ओके। अब जो है 1-1 टीस्पून जो है दोनों कप्स में हम ऐड करेंगे। कावा डालेंगे अब। ये ऑटोमेटिकली जो है सारा जो होता है मटेरियल वो एंड पे बैठ जाएगा, ठीक है। ये देखें, अब इन्हें मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। आप इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं, तकरीबन हाफ़ लेमन दोनों में आप ऐड कर लें, ठीक है। इसके अलावा ऐसे भी जो है इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, इसलिए आप खाली अगर लें तो तब भी इसका इतना ही फ़ायदा होता है, ठीक है।